वनंतरा के जादुई जंगल में एक ऐसी जगह है जहाँ शेर और हिरण एक साथ बैठते हैं। ये है मिश्री भालू की गुफा, जहाँ का नियम है सिर्फ प्यार, कोई शिकार नहीं। लेकिन आज चंचल बंदर ने यहाँ एक बड़ा धमाका कर दिया है। भागो भागो, मैंने गलती से मधुमक्खियों के छत्ते पर इंसानी चश्मा आजमा लिया। चंचल, मेरी गुफा में शोर नहीं, रुको, मुझे बात करने दो। गुस्से वाली मधुमक्खियों को मीठा शहद देती है और चंचल को डांट लगाती है। क्या चंचल अगली बार कोई नई शरारत करेगा? जानने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं क्या आपको शहद पसंद है।